दौसा में महामारी रेड अलर्ट जन अनुशासन पखवाड़े में लोगों की आवाजाही रोकने के लिए पुलिस ने व्यापक इंतजाम किए हैं। दौसा शहर की प्रमुख गलियों को बैरिकेड्स लगाकर बंद कर दिया गया है ताकि कोई भी निजी वाहन बाजार में प्रवेश नहीं कर सके। दौसा कोतवाली एसएचओ महावीर प्रसाद का कहना है कि आने वाले दिनों में भी सख्ती को बढ़ाया जाएगा ताकि महामारी रेड अलर्ट जन अनुशासन पखवाड़े को जीरो मोबिलिटी की तरह लागू किया जाए। पालना हेतु हम बराबर गश्त कर रहे हैं और जो गलियां हैं जिनमें हमारे नाके देख करके निकल जाते हैं लोग चोरी छिपे, उन नाकों पर हम बैरिकेड लगा रहे हैं ताकि हम इन लोगों को समझाइश कर सकें और इसको ट्रैफिक को रोक सकें।